हाय गाइस, सबका स्वागत है द न्यूट्रिगल चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज हम पहली बार अपने चैनल पे करने वाले हैं एक माइक्रोवेव ओवन की अनबॉक्सिंग। माइक्रोवेव देखा जाए तो एक्चुअल में आज की डेट में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। मतलब हर घर में एक बेसिक नीड है ये। अगर आपको कुछ कुक करना हो तो कुक करना भी काफी इजी रहता है इसके अंदर। और उसके साथ जैसे कि अभी सर्दियां चल रही हैं, आप कुछ खाना बनाएं, आपके घर में बनाएं, खाना खाने बैठेंगे उतनी देर में होता है कई बार ठंडा पड़ जाता है। या फिर अगर आपने कुछ ऑर्डर किया है, मतलब कहीं से भी खाना आ रहा है, कोई पिज्जा आ रहा है, वो तो 100% होता है कि जब तक पहुंचेगा, मतलब मेरे साथ तो हमेशा होता है, जब तक वो पिज्जा पहुंचेगा वो ठंडा हो चुका होगा, खाने लायक बचता ही नहीं है। तो ऐसे मामलों में माइक्रोवेव आपके पास हो तो आप इजीली इसको गर्म करके खा सकते हैं। और सर्दियों में गर्म खाना बहुत ही ज़रूरी होता है। मतलब खाना खाने का मज़ा ही तब आएगा जब खाना गर्म होगा। और आज हम पहली बार जिस माइक्रोवेव ओवन की अनबॉक्सिंग करेंगे वो है हमारा IFP का कन्वेक्शन माइक्रोवेव, जो कि हमारा बहुत ही सस्ता और बहुत ही पॉपुलर माइक्रोवेव है। मतलब इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो ये आपको 8-8.5 हज़ार रुपये में मिल जाएगा। फीचर्स इसके अंदर आपको काफ़ी सारे मिलते हैं, यहाँ पे भी लिखे हुए हैं, मैं आपको आगे बताती हूँ और क्या क्या मिलता है इसके अंदर। और उसके साथ ये बहुत ही पॉपुलर है। मतलब मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका खरीदने का लिंक दिया है, वहाँ पे आप ज़रूर जाके देखें। इसकी 31,000 रेटिंग है। तो मतलब इतना पॉपुलर बढ़िया सा है ये प्रोडक्ट, तो मैंने सोचा इसकी अनबॉक्सिंग आपके साथ शेयर करते हैं। आगे भी आपको कोई भी ऐसा कुछ गैजेट्स हो, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हो जिनकी अनबॉक्सिंग आपको देखनी हो कि प्रोडक्ट कैसा है, तो मुझे ज़रूर कमेंट करें। मैं आपके लिए उसकी अनबॉक्सिंग अरेंज करूंगी और आपको बताऊंगी उस प्रोडक्ट के बारे में कि कैसा है, लेना चाहिए या नहीं। अभी हम इसको फटाफट से अनबॉक्स करके देखते हैं कि ये हमारा कैसा है। तो अनबॉक्सिंग करेंगे आज हम अपने डिफरेंट नाइफ से। इसके साथ हमें सबसे पहले एक ये गिफ्ट सेट मिला है, तो सबसे पहले इसको खोल के देखते हैं कि ये क्या है, फिर मैं ओवन को भी खोलती हूँ। सबसे पहले तो ये हमारा बाउल है जिसके अंदर आपके इडली स्टैंड्स आते हैं। ये हमारा पिज्जा वार्मर है जो कि आप यूज कर सकते हैं माइक्रोवेव में। और साथ में ये भी हमारा एक बाउल है, उसके अंदर हमें एक मेजरिंग कप भी मिल जाता है। ठीक है, गिफ्ट है, फ्री में मिल रहा है तो बढ़िया ही रहता है। इसके साथ ही हमें ये मिलती है एक कुकिंग बुक जिसके अंदर बहुत सारी रेसिपीज दी हुई हैं ताकि बढ़िया बढ़िया आप खाना भी बना सके। तो आप देख सकते हैं सिल्वर एंड ब्लैक कलर में है, देखने में काफी प्यारा सा लग रहा है, क्यूट सा नजर आ रहा है। और ये आप देख सकते हैं IFP की यहाँ पे ब्रांडिंग भी दी हुई है। ये हमारा 23 लीटर्स का है और उसके साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें 3 इयर्स की वारंटी भी मिलती है इसके अंदर। और यहाँ पे हमारे पास काफी सारे फीचर्स दिए हुए हैं जिसके अंदर आपके पास अगर आपको कुछ बेसिक चीजें ही करनी हो, जैसे कि अगर आपको बेबी मिल्क हीट अप करना हो तो सीधा आप बटन क्लिक कर सकते हैं। मतलब उसके लिए आपको अलग से सोचना नहीं पड़ेगा, आपके पास कस्टमाइज बटन है कुछ कुछ चीजों की कुकिंग के लिए। कि आप इसके अंदर केक बना सकते हैं, खाना रीहीट कर सकते हैं, टी कॉफी बना सकते हैं, स्पेगेटी बना सकते हैं, पोटैटोज को बेक कर सकते हैं, पॉपकॉर्न्स बना सकते हैं, चिकन बना सकते हैं और पिज्जा बनाना हो तो वो भी बना सकते हैं। उसके साथ आप नीचे देख सकते हैं हमारे पास ऑप्शंस आ रही हैं, क्लीन बाय स्टीमिंग, उसके साथ कीप वार्म, खाना थोड़ी देर गर्म रखना हो तो यहाँ पे इसको ऑन करके आप रख सकते हैं। उसके साथ माइक्रोवेव में आपको मिलता है माइक्रोवेव पावर लेवल, जिसमें आप बढ़िया तरीके से खाने को माइक्रोवेव तरीके से बना सकते हैं। उसके बाद आपको माइक्रोवेव प्लस ग्रिल मिल जाता है, साथ ही हमें माइक्रोवेव प्लस कन्वेक्शन मिल जाता है। उसके नीचे आप देख सकते हैं ग्रिल और सिंगल कन्वेक्शन का भी आपको ऑप्शन मिलता है। तो बहुत सारे इसके अंदर आपको मोड्स भी मिल जाते हैं और यूज करना इसको काफी इजी है। मोड सिलेक्ट करना है और उसके बाद टाइमर सेट करना है और नीचे स्टार्ट को दबाना है, आपका खाना अपने आप तैयार हो जाएगा। सब इसको खोल के देखते हैं और यहाँ पे हमारे पास काफी सारी चीजें हैं। सबसे पहले तो इसके अंदर हमें मिल जाती है गाइड, कैसे यूज करना है और कैसे उसको आपके लिए यूज करना इजी और सेफ रहेगा। साथ ही इसके अंदर हमें कैसे क्लीन करना है उसके लिए भी एक पैम्फलेट मिलता है। ये हमारी ग्रिलिंग ट्रेज है जिसपे आप पिज्जा या सैंडविच रख सकते हैं ग्रिल करने के लिए। और ये है हमारा ग्रिलिंग वाला तवा। और ये आती है हमारी ग्लास प्लेट अंदर लगने के लिए और इसके साथ ये हमारे इसका स्टैंड। सो अब इसको ऑन करते हैं।
ऑन हो गया हमारा माइक्रोवेव। सो शूट से पहले आप देख सकते हैं मैंने दाल चावल मंगाए थे खाने के लिए, लेकिन शूट करते करते ठंडे हो गए। तो अब मैं इसको हीट करके आपको दिखाती हूँ। सो दाल मखनी और चावल है। सो मैंने इसको 1 मिनट के लिए माइक्रो प्लस कन्वेक्शन किया है और इतनी देर में ये हमारा खाना गर्म हो जाएगा, खाने के लिए बढ़िया हो जाएगा। सो ये रहे गर्मा गर्म दाल मखनी और चावल खाने के लिए तैयार। और आप भी देख सकते हैं, मन करे तो आप भी मंगा लीजिए, फटाफट से खा लीजिए। और ऐसी कुछ आपके पास माइक्रोवेव ओवन हो तो आपके लिए बढ़िया रहेगा, जल्दी से खाना गर्म करके खाने के लिए। मैं ये ठंडा हो जाए इससे पहले इसको खा लेती हूँ, फिर आगे बात करते हैं। अब बारी आती है हमारे फेवरेट कमेंट सेक्शन की। और सबसे पहले तो मैं कमेंट्स रीड करने से पहले एक आंसर देना चाहूंगी। जो बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा है कि मैंने जो लिस्ट बनाई है, लास्ट वीडियो है मेरा टॉप 5 फोन्स जिनको आप ले सकते हैं 10,000 रुपए के बजट में, उसमें बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आया है कि Redmi Note 8 कहाँ है, आपने लिस्ट में क्यों नहीं डाला। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे पसंद नहीं है तो मैंने इसलिए नहीं डाला। एक्चुअल में मैं कोई भी फ़ोन में जो लिस्ट बनाती हूँ आपके लिए, वो ऐसा नहीं है कि जो पसंद आ रहा है मुझे फ़ोन मैंने उसको डाल दिया, या किसी कंपनी से मुझे ज़्यादा लगाव है तो मैंने उसका फ़ोन डाल दिया। ऐसा कुछ नहीं है। रेडमी के उस लिस्ट में भी 2 डिवाइसेस हैं ऑलरेडी। मैं एक्चुअल में हर डिवाइस की पहले टेस्टिंग करती हूँ, उसके बाद जब वो टेस्टिंग में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो उस हिसाब से मैं उनको एडजस्ट करती हूँ कि वो किस पोजीशन पे आएंगे लिस्ट की। जो Redmi Note 8 है उसके अंदर टेस्टिंग में मुझे एक्चुअल में ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट नहीं मिला, एक्चुअल में कुछ गड़बड़ मिली थी, इसीलिए वो टॉप 5 फोन्स की लिस्ट में नहीं है। बाकी जितने भी लिस्ट के अंदर आपको फ़ोन मिलते हैं वो सारी टेस्टिंग के बाद होता है। टेस्टिंग वीडियोस में डाल नहीं पाती हूँ सारे, क्योंकि अपलोड करने में टाइम लगता है, एडिटिंग करने में टाइम लगता है। तो मैं धीरे धीरे सारी अपलोड कर दूंगी और इसका एक रिव्यू भी बना दूंगी Redmi Note 8 में क्या प्रॉब्लम है और क्यों वो मैंने बेस्ट कैटेगरी में नहीं गिनती, उसको टॉप 5 फोन्स में नहीं आता है वो हमारे 10,000 रुपए के बजट में। कुछ लोगों ने कमेंट किया था Vivo U20 के लिए, तो Vivo U20 जो है वो एक्चुअल में आपके 10,000 से ऊपर के बजट में आता है, इसीलिए वो इस लिस्ट में नहीं आया है। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे तो मैंने सोचा पहले इसका रिप्लाई कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको रीड करके बताती हूँ मेरे 3 सबसे फेवरेट कमेंट्स कौन से हैं। सबसे पहला कमेंट आता है संदीपन की तरफ से, जिन्होंने लिखा है यू हैव अ साउंड नॉलेज अबाउट स्मार्टफोन टेक्नोलॉजीज एंड दैट्स व्हाट सेपरेट्स यू फ्रॉम द रेस्ट। यू डू व्हाट यू लव एंड नॉट ओनली फॉर द सेक ऑफ अर्निंग लाइक द मैसेज। कीप अप द गुड वर्क। थैंक यू सो मच टू अंडरस्टैंड कि मैं एक्चुअल में कई सारे अनपॉपुलर फोन्स की भी अनबॉक्सिंग करती हूँ, टेस्टिंग करती हूँ। वो मैं इसीलिए करती हूँ ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके, और ये चीज़ आपने अप्रिशिएट करी है, ये पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगा। अब नेक्स्ट कमेंट आता है नेपू टेक की तरफ से, जिन्होंने लिखा है सिस्टर रियली यू आर ऑनेस्ट एंड आई लाइक योर चूजिंग टॉप फोन स्ट्रैटेजीज। आई एम रियली हैप्पी एंड इम्प्रेस्ड बाय वॉचिंग योर वीडियोस। लव फ्रॉम नेपाल। थैंक यू सो मच। नेपाल से आपने कमेंट किया है, नेपाल से आप मेरे वीडियोस देख रहे हो। और इंडिया में भी जब दूसरे शहरों से मेरे को अलग अलग दूर के शहरों से कमेंट्स आते हैं, एकदम मजा आ जाता है रीड करके कि आपकी कहाँ तक मतलब वीडियो मेरा पहुंच रहा है और आपकी हेल्प हो पा रही है। दिस इज वंडरफुल। अब थर्ड कमेंट आता है सगनिक की तरफ से, जिन्होंने लिखा है मैम आई एम योर बिगेस्ट फैन। योर वीडियोस आर वेरी मच हेल्पफुल फॉर मी। आई एम अ स्कूल स्टूडेंट ऑफ 10th एंड आफ्टर माई एग्जाम आई एम प्लानिंग टू बाय अ न्यू डिवाइस। योर वीडियोस हेल्प मी अ लॉट इन माई सर्च for a device with sufficient features. Thank you ma'am for your videos and I wish that such fantastic videos I'll see in your channels in future. Lots of love myself Sagnik. Thank you so much Sagnik। और I will try कि आपको जब नया डिवाइस लेना हो, I think बोर्ड के एग्जाम्स के बाद ही आप लोगे, तो तब आपके लिए जो भी फ़ोन अवेलेबल होगा उनकी मैं सारी टेस्टिंग डाल चुकी हूँ, ताकि जो भी फ़ोन आप खरीदने वाले हो उनकी पूरी तरह आपको हर एक चीज़ की परफॉर्मेंस पता होनी चाहिए। मैं ट्राई कर रही हूँ कि टेस्टिंग्स भी अब आपके लिए जल्दी सारी लेकर आऊँ, ताकि सब लोग आराम से फ़ोन खरीद सकें। तो ये थे हमारे कुछ बढ़िया से कमेंट लास्ट वीडियो में से, और ये आज हमने करी है सबसे पहली बार अवन की अनबॉक्सिंग। कैसी लगी है जरूर कमेंट करिएगा, और ऐसे ही मजेदार अनबॉक्सिंग्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।